हेलो गाइस, मेरा नाम है साजिद सैफी और मेरे चैनल टेक्निकल सैफी में मैं आप सभी का तहे दिल से वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अमेजॉन बेसिक की मिनी HDMI टू HDMI केबल की। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये अमेजॉन बेसिक की तरफ से आने वाली मिनी HDMI केबल टू HDMI केबल है। दोस्तों, अगर आपके पास एक DSLR कैमरा है तब आपके पास ये केबल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इस केबल के जरिए आप अपने DSLR कैमरे की डिस्प्ले को अपने मॉनिटर के ऊपर या फिर अपने LED टीवी के ऊपर डायरेक्टली देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप इस केबल के जरिए किस तरह से अपने DSLR कैमरे की डिस्प्ले को अपने LED टीवी के ऊपर या फिर अपने कंप्यूटर के मॉनिटर के ऊपर इजीली देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको फुली सेटअप करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है अमेजॉन बेसिक मिनी HDMI टू HDMI केबल का बॉक्स। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, इसके बॉक्स पे आपको कुछ इस तरह के फीचर्स मेंशन किए गए हैं। आप इनको रीड करना चाहें तो वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं। एंड चलिए मैं इसके कुछ हाईलाइट फीचर्स के बारे में आपको बता देता हूं। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, यहाँ आपको अमेजॉन बेसिक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि ये एक मिनी HDMI टू HDMI केबल है। एंड दोस्तों, अगर इसकी लेंथ की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 10 फीट की केबल देखने को मिलेगी, जिसमें कि अगर मीटर की बात की जाए तो 3 मीटर के आसपास इसकी लेंथ आपको मीटर में देखने को मिल जाएगी। एंड दोस्तों, बॉक्स के अदर साइड पर देखा जाए तो अदर साइड पर किसी तरह का कोई भी फीचर्स मेंशन नहीं किया है। चलिए जल्दी से आप फटाफट मैं इसको अनबॉक्स कर लेता हूं। फाइनली गाइस, मैंने बॉक्स को अनबॉक्स कर दिया है। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, यहाँ बॉक्स के अंदर आपको केवल एक केबल देखने को मिलती है और केबल के अलावा यहाँ आपको कुछ भी एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलता है। चलिए हम बॉक्स को साइड में करते हैं। एंड दोस्तों फाइनली अब बात करते हैं इस केबल की क्वालिटी और फीचर्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो दोस्तों, इस केबल के अंदर आपको गोल्ड प्लेटेड जैक देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि आप इजीली देख सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों, इसके ऊपर जो आपको PVC देखने को मिलती है ब्लैक कलर की, वो काफी बेहतरीन लेयर के साथ आती है और ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, जिससे कि दोस्तों आपकी केबल जो है काफी ज्यादा सेफ रहेगी। चलिए दोस्तों, फाइनली अब बात करते हैं इस केबल के फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके अंदर आपको ईथरनेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसके जरिए आप HD टीवी और कैमरा एंड अदर HDMI डिवाइस को इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों, अगर इसके सेकंड फीचर्स की बात की जाए तो इसका जो सेकंड फीचर्स है वो इसकी लेंथ है। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर आपको जो लेंथ मिलती है वो काफी ज्यादा बेहतरीन कमाल की लेंथ मिलती है। इसके अंदर आपको 10 फीट की लेंथ देखने को मिल जाती है। एंड उसके बाद दोस्तों, अगर इसके थर्ड फीचर्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको HDMI 2.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अगर इसकी बैंडविड्थ की बात की जाए तो इसके अंदर आप 18 Gbps तक का डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये 18 Gbps तक की बैंडविड्थ को सपोर्ट करती है। दोस्तों, अगर इसके नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो है इसका ऑडियो एंड वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आप इस केबल के जरिए ऑडियो और वीडियो को एक साथ ट्रांसफर कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर इसके नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो इस केबल के जरिए आप 4K वीडियो को एक साथ ट्रांसफर कर सकते हैं, वो भी 50 और 60 FPS के फ्रेम रेट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, ये 4K वीडियो को भी इजीली सपोर्ट कर लेती है। और दोस्तों, ये केबल वाइड एंगल वीडियो एस्पेक्ट रेशियो को भी सपोर्ट करती है। तो दोस्तों, ये थे इस केबल के कुछ हाईलाइट फीचर्स। चलिए दोस्तों, फाइनली अब मैं आपको बताता हूं कि आप किस तरह से अपने DSLR कैमरे की स्क्रीन को अपने मॉनिटर के ऊपर या फिर अपने टीवी के ऊपर देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ सिंपल से स्टेप फॉलो करने होंगे। चलिए मैं आपको बताता हूं कि वो कौन से स्टेप हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले स्टेप में आपको इस केबल के एक एंड को अपने मॉनिटर में या फिर अपने टीवी के अंदर इंसर्ट करना है। जैसा कि अभी आप देखें, ये वाला जो एंड है जो कि स्टैंडर्ड HDMI का पोर्ट है, इसको ही आपको अपने मॉनिटर या फिर अपने टीवी के अंदर इंसर्ट करना है। चलिए फिलहाल मैं इसको अपने मॉनिटर के अंदर कनेक्ट कर देता हूं। गाइस, मैंने अपनी HDMI केबल के एक एंड को अपने मॉनिटर के अंदर इंसर्ट कर दिया है। अब दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप में आपको जो इसका सेकंड एंड है, इसको आपको अपने DSLR कैमरे से अटैच करना है। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि मेरे पास जो ये HDMI केबल का जो सेकंड एंड है वो मिनी HDMI है। चलिए फिलहाल मैं इसको भी अपने कैमरे के अंदर इंसर्ट कर देता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि अभी आप देखें, मेरे कैमरे के अंदर यहाँ आपको HDMI आउट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आपको भी आपके कैमरे के अंदर ये पोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब फाइनली मैं इस पोर्ट के अंदर इस केबल को कनेक्ट कर देता हूं। एंड जैसे ही दोस्तों मैं इस केबल को अपने कैमरे से कनेक्ट करता हूं तो मेरे कैमरे की जो डिस्प्ले है वो ऑफ हो जाती है और उसके बाद जो मेरे कैमरे की डिस्प्ले है वो मेरे मॉनिटर के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए मैं आपको थोड़ा सा करीब से दिखाता हूं। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं, मेरे मॉनिटर के ऊपर मेरे कैमरे की जो डिस्प्ले है वो पूरी की पूरी शो हो रही है। एंड जैसा कि अभी आप देखें, अगर मैं अपने कैमरे के सामने अपना हाथ लेके आता हूं तो वो मेरे मॉनिटर के अंदर मुझे शो हो रहा है लाइव। तो दोस्तों, आप अपने मॉनिटर के अंदर देखकर काफी इजीली किसी भी फोटो को कैप्चर कर सकते हैं या फिर किसी भी वीडियो को कैप्चर कर सकते हैं। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं, यहाँ मैं अपने कैमरे के सामने जो भी चीज लेके आ रहा हूँ वो मेरे मॉनिटर के अंदर मुझे शो हो रही है। तो इस तरह से अपने कैमरे की डिस्प्ले को अपने टीवी के ऊपर या फिर अपने मॉनिटर के ऊपर देखना बहुत ही
ज़्यादा आसान है और ये एकदम बिल्कुल सिंपल तरीका है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको जो क्वालिटी वगैरह है वो एकदम काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी देखने को मिलेगी और इसके अंदर किसी तरह का कोई भी डिले देखने को नहीं मिलेगा, जैसा कि अभी आप देख भी रहे हैं। चलिए दोस्तों फाइनली अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके कैमरे के अंदर पहले से अगर आपने कोई भी फोटो क्लिक करके रखे हुए हैं या फिर दोस्तों आपके कैमरे के अंदर कोई भी वीडियो वगैरह है तो आप उसको किस तरह से देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने कैमरे को जो उसके अंदर बटन्स दिए गए हैं उन्हीं से ऑपरेट करना होगा। चलिए जैसे कि एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ फिलहाल कुछ फोटो वगैरह कैप्चर की हुई हैं अपने कैमरे के अंदर। तो जैसा कि दोस्तों आप काफी इजीली देख सकते हैं कि मेरे कैमरे के अंदर जो भी फोटो वगैरह हैं वो मेरे मॉनिटर पर मुझे देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों अगर आपको नेक्स्ट फोटो या वीडियो को देखना है तो सिंपली आपको अपने कैमरे को ऑपरेट करना होगा फुली बटन से। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें मेरे कैमरे के अंदर एक वीडियो है जिसकी मैंने अनबॉक्सिंग वगैरह की हुई है, तो वो भी यहाँ पर मुझे शो हो रही है। अगर मैं इनको डायरेक्टली देखना चाहूँ अपने मॉनिटर के ऊपर तो मैं इनको डायरेक्टली देख सकता हूँ और जो बाकी के फोटो वीडियो वगैरह हैं वो सारे के सारे मेरे कैमरे के वो मेरे मॉनिटर पर डायरेक्टली इस केबल के जरिए मुझे शो हो रहे हैं। और दोस्तों अगर आप अपने कैमरे की सेटिंग वगैरह को देखना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली अपने कैमरे की सेटिंग को भी इजीली देख सकते हैं अपने मॉनिटर के ऊपर। एंड जैसा कि आप देख भी रहे हैं ये काफी ज्यादा आसान है। चलिए दोस्तों फाइनली मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताता हूं जिसके जरिए आप अपने कैमरे की डिस्प्ले को भी देख सकते हैं और आप अपने कैमरे की डिस्प्ले को अपने मॉनिटर या फिर टीवी पर भी देख सकते हैं। कहने का मतलब आप अपने कैमरे की डिस्प्ले को मॉनिटर और अपने कैमरे की डिस्प्ले में दोनों को एक साथ देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने कैमरे को पहले वीडियो मोड पे लाना होगा और वीडियो मोड पे लाने के बाद अब आपको आना है अपने कैमरे की सेटिंग के अंदर। एंड उसके बाद यहाँ आपको एक शूटिंग सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको करना क्या है, इसको सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद दोस्तों आपको ओके पे क्लिक करना है। एंड जैसे दोस्तों आप ओके पे क्लिक करते हैं तो ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको चौथे पेज पे HDMI इन्फो डिस्प्ले के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। हो सकता है कि ये आपके कैमरे के अंदर कहीं अलग से दिया गया हो। अब आपको सिंपली करना क्या है, जो HDMI इन्फो डिस्प्ले का ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। एंड जैसे दोस्तों आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक विद इन्फो का और एक क्लीन आउटपुट 4K और एक क्लीन फुल HD आउटपुट। अगर दोस्तों आप यहां से सेकंड वाले ऑप्शन को या फिर थर्ड वाले ऑप्शन को चूज करते हैं तो दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी ऑप्शन को चूज करते हैं तो दोस्तों यहां से ऑप्शन को चूज करने के बाद तुरंत आपके कैमरे की जो डिस्प्ले है वो आपके कैमरे के ऊपर भी शो होगी और आपके मॉनिटर के ऊपर भी आपको शो होगी। चलिए फिलहाल मैं यहाँ फुल HD को सेलेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें मेरे जो कैमरे की डिस्प्ले है वो मेरे कैमरे के ऊपर भी शो हो रही है और मेरे मॉनिटर के ऊपर भी शो हो रही है। चलिए मैं यहाँ पर आपको डेमो भी दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें मेरा जो हैंड है वो मेरे मॉनिटर के अंदर भी मुझे लाइव शो हो रहा है और मेरे कैमरे की डिस्प्ले के अंदर भी मुझे शो हो रहा है। तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा आसान है। बट दोस्तों मैं यहाँ आपको एक बात बता दूं कि अभी जो मैंने आपको एक ऑप्शन बताया था, अगर आप इस ऑप्शन को चूज करके अपने कैमरे को ऑपरेट करते हैं इस केबल के जरिए तो दोस्तों आप इस ऑप्शन के जरिए केवल अपने कैमरे से फोटो क्लिक कर सकते हैं और दोस्तों आप अपने कैमरे से केवल वीडियो वगैरह ही शूट कर सकते हैं। अगर आप अपने कैमरे की गैलरी को देखना चाहते हैं तब आपके कैमरे की जो डिस्प्ले है वो पहले की तरह एकदम ब्लैक कलर की हो जाएगी और आपके फोटो या वीडियो वगैरह हैं वो केवल आप मॉनिटर के अंदर ही एक बार में देख सकते हैं। कुल मिला के आप इस केबल के जरिए अगर आप अपने कैमरे के गैलरी को देखना चाहते हैं तो या तो आप मॉनिटर के अंदर देख सकते हैं एक बार में या फिर आप अपने कैमरे के अंदर ही उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आज की इस वीडियो में मैंने आपको फुली सेटिंग बता दी कि आप किस तरह से HDMI केबल के जरिए अपने कैमरे की डिस्प्ले को अपने टीवी के ऊपर देख सकते हैं और अपने मॉनिटर के ऊपर भी देख सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं आपको एक वीडियो प्ले करके भी दिखा देता हूं कि जो वीडियो प्ले करने के बाद जो क्वालिटी आती है वो कैसी आती है। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें यहाँ हमने एक वीडियो को प्ले कर दिया है और वीडियो प्ले करने के बाद यहाँ ये काफी ज्यादा अच्छी क्वालिटी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ आपको वीडियो में किसी तरह का कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलेगा और आपकी जो वीडियो है वो एकदम स्मूथली प्ले हो जाएगी इस केबल के जरिए आपके मॉनिटर पर या फिर आपके LED टीवी पर। चलिए दोस्तों फाइनली अब बात करते हैं कि आपको ये केबल बाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। वेल दोस्तों मैं यहाँ आपको एकदम बिल्कुल सीधे सीधे बताऊं तो आपको ये केबल डेफिनेटली बाई कर लेनी चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से इसका प्राइस है इतने प्राइस के हिसाब से आपको ऑनलाइन इससे बढ़िया केबल देखने को नहीं मिल सकती, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि दोस्तों मैंने काफी सारी केबल देखी थी और इतने प्राइस के हिसाब से मुझे ये अब तक की सबसे बेहतरीन मिनी HDMI टू HDMI केबल लगी। और इसके अंदर जो आपको बिल्ड क्वालिटी मिलती है और जो प्रीमियम क्वालिटी मिलती है एंड इसके अंदर जो आपको डेटा ट्रांसफर स्पीड देखने को मिलती है वो बहुत ही ज्यादा बेहतरीन क्वालिटी की मिलती है, जिससे कि आपको जो पिक्चर क्वालिटी वगैरह मिलती है या फिर आपको जो वीडियो क्वालिटी मिलती है ट्रांसफरिंग की वो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगी इस केबल के अंदर। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपको Amazon बेसिक की मिनी HDMI टू HDMI केबल को बाई कर लेना चाहिए अगर आप एक मिनी HDMI टू HDMI केबल बाई करना चाहते हैं तो दोस्तों इस केबल का बाई लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली उस लिंक पे क्लिक करके इस केबल को बाई कर सकते हैं। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।